मैं सुनील कुमार प्रजापति सभासद भाजपा नगर पंचायत नरोरा बुलंदशहर आदरणीय अध्यक्ष पीटी यादव जी एवं मेरे सभासदगण, मैं इस वीडियो के माध्यम से बताना चाह रहा हूँ। जो भी ऑफिसर लोग जाते हैं 8 बजे का हमारा स्कूल का टाइम होता है। जैसे कि स्कूल में निकल के बच्चे आते हैं तो उसका भी 8 बजे का। ऑफिसर जो बच्चे जाते हैं उनका भी 8 बजे का। दुकानदार भाई जो भी आते हैं उनका भी 8 बजे का टाइम। और हमारे जो भी रोडवेज बस स्टैंड पे जाने वाले भी 8 बजे का टाइम है, जिसके दरमियान हमारे एक्सीडेंट होने की संभावना ज़्यादा बढ़ चुकी है नरोड़ा नगर के अंदर। मैं मानता हूँ इस बात के लिए कि आप अपना समय निकाल करके कम से कम 8 बजे 15 मिनट पहले निकलिए घर से। वैसे क्या है कि हमारे उसका भी टाइम टेबल वही है और हमारे ये जो कर्मचारियों की टाइम वही है। तो उससे क्या है कि मैं अंत में यही कहना चाहूँगा कि अपना टाइम जो है 15 मिनट पहले घर से निकले, जिससे कि दुर्घटना क्षतिग्रस्त होने से पहले बचा सके। धन्यवाद।